बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर इमाद रशीद और आपकी खिदमत में हाजिर हूं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, सर्दियों में भेड़ बकरियों में नज़ला और ज़ुकाम की शिकायत काफ़ी बढ़ जाती है। नाक से पानी आना शुरू हो जाता है, आँखों से पानी आना शुरू हो जाता है, खांसी होती है, ज़ुकाम होता है और किसी हद तक भेड़ बकरी को बुखार भी होता है। तो आज मैं अपनी इस वीडियो में आपके साथ देसी नुस्खा और इसका वलैती नुस्खा दोनों जो है वो शेयर करूंगा। तो सबसे पहले जो है वो हम बात करेंगे देसी नुस्खे पे। देसी नुस्खे के लिए आपने 8 चीज़ें ले लेनी हैं और ये बड़ी कॉमन सी चीज़ें आपको पंसारी से मिल जाएंगी और ये नुस्खा आप अपनी बकरियों और भेड़ों के लिए घर पर भी बना सकते हैं। देसी नुस्खा 8 चीज़ों पर मुश्तमिल है और ये आप नोट कर लें। बड़ी इलायची 4 अदद, लौंग 10 अदद, सौंफ 20 ग्राम, पुदीना के पत्ते 10 अदद, कुस्तुल हिंद 20 ग्राम, दारचीनी 2 अदद, फूल बादियान 30 ग्राम, मलट्ठी 30 ग्राम। तो नाजरीन, इसमें जो मलट्ठी है इसको आप कुंडी में कूट लें। इसके बाद आपने इन सारी अशिया को उबाल लेना है। उबालने के बाद इसको आप छान लें। अगर ये चीज़ें बीच में रहेंगी तो ये इसका जायका कड़वा हो जाएगा। जब ये ठंडा हो जाए और आप इसको छान लें तो 30 ml सुबह और 30 ml शाम एक बड़ी बकरी को आपने पिला देना है और ये आपने 4 दिन तक पिलाना है। तो इसमें ये जो चीज़ें हैं इसके अफादियत के बारे में आपको बताता हूँ कि जो कुस्तुल हिंद है इसका हदीस पाक में ज़िक्र है। ये कहवा भेड़ बकरी की गले की खुराश को कम करेगा, जो सोजिश हो जाती है उसको कम करेगा, बलगम को निकालेगा, कुव्वत मुदाफ़ियत को ये बढ़ाएगा। ये सर्दियों के अलावा आप बकरी में एक बीमारी होती है जिसका नाम है कंटेजियस कैपराइन प्लूरोनमोनिया, CCPP के नाम से ये जाना जाता है और फार्मर इसको नमूनिया के नाम से जानता है। तो उसमें आप दे सकते हैं PPR। बकरियों में अक्सर PPR की मर्ज़ हो जाती है, उसमें भी नज़ला ज़ुकाम और खांसी की शिकायत है, तो उसमें आप ये नुस्खा जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, ये तो था एक देसी नुस्खा। अब मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा कि आपने अपनी बकरी को जो अंग्रेज़ी दवाइयाँ हैं वो कौन कौन सी देनी है। नोट कर लें। टैबलेट मोंटिका 10 मिलीग्राम, ये 2 गोलियाँ सुबह 2 गोलियाँ शाम देनी है, 3 दिन तक देनी है। सिरप एरिनेक, ये 10 ml सुबह 10 ml शाम। दोस्तों, आप एंटीबायोटिक में 3 तरह की एंटीबायोटिक इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइलोसिन, जो टाइलोपेन और जेंटाटाइलोसिन के नाम से आती है, एंड्रोफ्लोक्सासिन जो कि एनक्योर 10 के नाम से आती है, और सेफ्ट्रियोक्सोन जो कि एक्सीफर या सीफर के नाम से आती है। इन तीनों में से कोई एक एंटीबायोटिक आपने इस्तेमाल करनी है। एनक्योर 10 छोटे बच्चों में इस्तेमाल ना करें, ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है, उसमें इस्तेमाल करना मुनासिब नहीं है। इसके अलावा अगर भेड़ या बकरी का नाक बंद हो गया है तो फिर आपके लिए एक इंतहाई मुफीद नुस्खा मैं आपको बताने लगा हूँ। आपने 7 पुदीना ले लेना है, जो कि पंसारी से मिंट के नाम से भी मिल जाएगा और पंसारी 7 पुदीने के नाम से उसको ज़्यादा पहचानता है। ये आपने 1 या 2 ग्राम लेना है और पानी को पहले अच्छी तरह से बॉयल कर लेना है, उबाल लेना है। उबालने के बाद इसमें ये 7 पुदीना जो है वो डाल देना है। बकरी में कुछ एहतियात करनी पड़ती है। एहतियात ये करनी पड़ती है कि बकरी मुंह जो है वो उसके अंदर ना डाल दे, मुंह जल जाएगा क्योंकि पानी जो है वो आपने बॉयल किया हुआ है।
तो इस सिलसिले में आप क्या कर सकते हैं कि ऊपर कोई कपड़ा डाल दें, जो बर्तन है आपका, जो बाल्टी है उसके ऊपर कोई कपड़ा डाल दें, या कोई आपके पास छाननी मिलेगी वो आप उसके ऊपर डाल सकते हैं, या आप पराली भी इसके अंदर डाल सकते हैं। मकसद सिर्फ ये है कि बकरी उसके अंदर मुंह ना अपना डाले। उसके बाद बकरी को ऊपर से कवर कर दें, और कवर करने के बाद आप जब वो भाप जाएगी तो उससे जो बंद नाक है वो खुल जाएगा। और ये इंतहाई मुफीद नुस्खा है। ज़्यादा देर तक इसको करना नहीं है क्योंकि आंखों से भी पानी आना शुरू हो जाता है। 3-4 मिनट आप इसको भाप दे सकते हैं, खुल जाएगा। अगर आपके पास मशीन मौजूद है तो नेबुलाइज करने वाली, तो उसमें आप एक टीका जो है वो क्लेनिल का डाल लें और आधा टीका जो है वो एटम का डाल लें 10 ml नॉर्मल सलाइन डाल के। तो इससे भी आप अपनी भेड़ या बकरी को नेबुलाइज कर सकते हैं। छोटे बच्चे को भी आप इससे नेबुलाइज कर सकते हैं। इससे जो भेड़ या बकरी है उसका जो बंद नाक है वो इससे खुल जाएगा। जी नाज़रीन, भेड़ और बकरियों में 2 नुस्खे मैंने बताए, देसी और अंग्रेज़ी। आप ये दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप कम से कम देसी नुस्खा तो ज़रूर इस्तेमाल करें। और ये नुस्खा आप गाय भैंस के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो छोटे बछड़े होते हैं उनके लिए भी आप इसको इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो ये थी आज की मेरी वीडियो। कोई चीज़ अगर आपने पूछनी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। मेरा ग्रुप भी है, आप वो ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, लाइक करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।